दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है जब कोई व्यक्ति ट्रेन में यात्रा करता है तब यात्रा के दौरान यात्री को कंबल, चादर और टॉवल दिया जाता है और कुछ लोग इसे अपनी संपत्ति मानकर घर ले आते हैं। अब यहाँ सवाल आता है कि क्या इसे हम घर ले जा सकते हैं और इसे घर ले जाने का क्या नियम है। चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, आपको ट्रेन में जो सुविधा मिलता है इस सुविधा का लाभ आप सफर तक ही ले सकते हैं और अगर आप गलती से भी कंबल, चादर को अपने साथ ले आते हैं तो इसमें नुकसान रेलवे का होता है। आप अपने साथ सफर में दी गई खाने की चीज ही ला सकते हैं और बाकी कुछ भी चीज लाना नियम के खिलाफ है, जिसमें आपको सजा भी हो सकता है। वीडियो पसंद है, चैनल को सब्सक्राइब करें।